जापान में ऐसे रोड्स हैं जहां अगर आप गाड़ी चलाते हो तो आपको गाने के धुन सुनाई देंगे। पहले आप ये वीडियो देखिए। पर इन रोड्स पर एक ऐसा पैटर्न बनाया गया है कि अगर आप सही स्पीड से गाड़ी चलाते हो तो आपको म्यूजिक के धुन का आवाज़ सुनाई देगा, जिससे वहाँ के लोग धुन सुनने के लिए तय की गई स्पीड्स पर ही गाड़ी चलाएंगे, जिससे एक्सीडेंट्स कम होंगे।